नमस्कार, मैं मोनू राजपूत एम आई लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट की तरफ से इस वक्त गोवा में कोको बीच पर डॉल्फिन राइड देखने आया हूँ। तो मेरी मजबूरी थी माई लाइफ ज्वाइन करना, और हो सकता है आपको ये नेटवर्क मार्केटिंग, डायरेक्ट सेलिंग, चेन सिस्टम ये आपको पसंद ना आए, लेकिन इसी से मैं इस वक्त गोवा में हूँ। मेरा तीसरी बार अपनी कंपनी की तरफ से टूर पर आया हूँ। हर 3 महीने में आउट ऑफ इंडिया में घूमने का मौका मिलता है। शायद आपको ये अपॉर्चुनिटी अच्छी नहीं लगेगी क्योंकि चेन सिस्टम है। अब मैटर क्या फंसा कि आपको आप यहाँ पर आओगे तो आपको एंजॉय करना पड़ेगा, जो कि आपको पसंद नहीं है। आपको खूब सारा पैसा कमाने को मिलेगा, वो भी आपको पसंद नहीं है। नेटवर्क मार्केटिंग में एक्चुअल में क्या होगा, आपको आउट ऑफ इंडिया हर 6 महीने में घूमने जाना पड़ेगा, ऐश करना पड़ेगा, वो आप नहीं करोगे। तो आप कर सकते हो, आपको पसंद नहीं आएगा लोगों को जोड़ना, लोगों को पकड़ना, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग ही वो धंधा है जिससे सपने पूरे करे जा सकते हैं। नौकरी में मैं भी नौकरी में था, अगर मैं माई लाइफ को ज्वाइन नहीं करता तो शायद इस वक्त आज के दिन अपने ऑफिस में बैठकर कुछ न कुछ काम कर रहा होता मैं, या फिर किसी दुकान पे बैठा होता। तो ये माई लाइफ है, ये हमारी मजबूरी है, क्या करें, हमारा धंधा ही ऐसा है। ये धंधा हमें मजबूर करता है एक अच्छी ज़िंदगी जीने को, ढेर सारा पैसा कमाने को, देश विदेश की यात्रा करने को, अपने साथ अपने परिवार के सपनों को पूरा करने को, समय की आज़ादी देने को। आपको पसंद नहीं है, आपको बिल्कुल पसंद नहीं आएगा कि आप देश विदेश की यात्रा करें, बहुत सारा फैमिली के लिए फ्री टाइम निकालें, टाइम फ्रीडम आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो ये माई लाइफ है, एक अच्छी ज़िंदगी, एक जीरो को हीरो बनाने का हमारा धंधा है। हम लोग नहीं पकड़ते, हम बंदे बनाते हैं। हम हमारे धंधे से पूरी दुनिया घूमने का, अपने आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ अच्छा करके जाने का हमारा धंधा है। और इसी के साथ उम्मीद करता हूँ कि आप नौकरी करते रहें, हम नेटवर्क मार्केटिंग करते रहें, चेन सिस्टम करते रहें, और इसी चेन को बनाते आउट ऑफ इंडिया और घूमे हम। मुझे 2 साल हुआ है MI लाइफ स्टाइल में, 3 फॉरेन ट्रिप, 4 डोमेस्टिक ट्रिप कर चुका हूँ। ठीक ठाक इनकम ले रहा हूँ, लेकिन ज़िंदगी जी रहा हूँ, काट नहीं रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप भी माई लाइफ करेंगे हमारे साथ। ये हमारी पूरी टीम है, एक बार हाय बोलो। तो इसी शुभकामना के साथ कि आप उसी नौकरी को करते रहें, 8 घंटा जाकर बैठते रहें, हम उसी 8 घंटे में नेटवर्क बनाकर हमारी ज़िंदगी के सपने को पूरा करते रहेंगे। अरे करेंगे कि नहीं? विश यू ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय माय लाइफ।